टॉप क्लास के ब्रीड करेक्टरों वाली 100% शुद्ध गिर भावनगर ब्रीड लाइन की गायें आप देख पा रहे हैं। बहुत ही शानदार क्वालिटी की, बहुत बड़े बॉडी स्ट्रक्चर की, हैवी बॉडी स्ट्रक्चर में ये दोनों गायें जो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, एक लाल कलर में कबरी है, दूसरी ब्लैक कलर में कबरी है। ये गायें सेल के लिए उपलब्ध करवाई जाती है। नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं सुरभि काऊ फार्म और मैं प्रेमाराम स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube चैनल पर। आज की वीडियो बोटाद से विपुल जी के फार्म की है। ये विपुल जी का फार्म जिला बोटाद, राज्य गुजरात में स्थित है। ये जो लाल कलर की शो क्वालिटी की गाय है, बुल के माफिक बॉडी स्ट्रक्चर और बुल जितना बड़ा हम्प साइज, शो क्वालिटी का सर, सींग और कानों की बनावट, छोटी और गोल हाथी जैसी आंख, सपाट और ऊंचा लंबा चौड़ा पीठ पुटा है, भैंस की तरह ऊपर से पिट्ठे की चौड़ाई और बड़े साइज का आर्डर डेवलप कर रही है। हैवी मिल्क कैपेसिटी की, यानी लाल कलर की गाय 20+ पर डे का मिल्क निकाल देगी। ये जो आप ब्लैक कबरी गाय देख पा रहे हैं, ये भी शानदार क्वालिटी की, शो क्वालिटी का बॉडी स्ट्रक्चर, एकदम मस्त चाल ढाल की गाय है। बहुत ही बढ़िया क्वालिटी की दोनों एक से बढ़कर एक गायें हैं। लाल कलर की गाय को बच्चा देने में लगभग 20 से 25 दिन का टाइम बाकी है, तब तक शानदार ऑर्डर डेवलप कर जाएगी। और भाई साहब ने बताया कि पर डे का 20 लीटर से प्लस मिल्क लाल कलर वाली गाय निकाल देगी। और ये ब्लैक कलर की जो गाय है, इसके बच्चा देने में लगभग 8 से 10 दिन का टाइम बाकी है और इसका पर डे की मिल्क क्षमता भाई साहब ने 17 से 18 लीटर के बीच बताई है। ये अपने सेकंड लैक्टेशन में बच्चा देगी और शानदार कलर पैटर्न की गाय, दोनों की दोनों गायें ब्रीड करेक्टर में 100% है। जो भी भाई आज पहली बार अपने चैनल के माध्यम से ये वीडियो देख पा रहे हैं, उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ अपने चैनल सुरभि काऊ फार्म को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को सिलेक्ट करें, ताकि आपको आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त हो सके, जिसके द्वारा आप एक से बढ़कर एक बेहतरीन क्वालिटी के रिजनेबल कीमत के पशुओं का वीडियो देख सकेंगे। ये जो स्क्रीन पर आप दो शानदार क्वालिटी की बहुत ही बेहतरीन बॉडी स्ट्रक्चर वाली 100% ब्रीड करेक्टरों के साथ में गायें देख पा रहे हैं, दोनों की दोनों सेल के लिए उपलब्ध है। दोनों हैवी मिल्क कैपेसिटी के, ब्रीडिंग पर्पज से उपयोगी है। लाल कलर की गाय का तो बहुत ही बेहतरीन बॉडी स्ट्रक्चर है और ब्लैक कलर की गाय भी किसी भी क्वालिटी में कम नजर नहीं आती। शानदार मुटिया थनों की बनावट है, जबरदस्त क्वालिटी का आर्डर है। दोनों गायें सुपर क्वालिटी की है। जो भी इच्छुक बायर है वो गायों के बारे में अधिक जानकारी प्राप्त करने के लिए विपुल जी से उनके कॉन्टैक्ट नंबर पर संपर्क करें। कॉन्टैक्ट नंबर आपको स्क्रीन पर दे दिए गए हैं। इच्छुक बायर से मेरी रिक्वेस्ट है कि वो फार्म पर उपस्थित होकर 2 टाइम देख प्रकर गायों को खरीद सकते हैं। ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी आपको मिल जाएगी। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें, लाइक करने में कोई चार्ज नहीं लगता है। कमी रह गई हो तो अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में दे, अगले वीडियो में सुधार करेंगे। आज की वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। फिर मिलते हैं इसी प्रकार के एक और यूनिक वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।